अगर शहर से बाहर अब हम जाएं, चिकित्सा के क्षेत्र में कुछ अचीवमेंट पाए हैं उनको सम्मानित करने के लिए यहाँ पे बुलाया है। माननीय मुख्यमंत्री महोदय से निवेदन है कि वो हमारे असम्मानित होने वाले जन शिशु को सम्मानित करने का क्षम करें। माननीय मुख्यमंत्री महोदय, मनोज भैया प्लीज। इस क्रम में आज सम्मानित होने वाले जन चिकित्सकों के क्रम में मैं पहला नाम बुलाना चाहूंगा, डॉक्टर सुब्रतो भट्टाचार्य। Has obtained his BDS degree from Calcutta University with the honors in the year 1959. After completing BDS, he joined Nair Hospital Dental College as a postgraduate student in oral pathology and bacteriology and completed it in 1962. He has awarded fellowship of the International College of Dentists, USA. He was also appointed as civil assistant surgeon in January 1963 at SMS Medical College, Dental Wing, Jaipur. He was a president of Jaipur State Branch of Indian Dental Association and subsequently as a president of Rajasthan State Branch of IDF. डॉक्टर पवन कुमार अग्रवाल। डॉक्टर पवन कुमार अग्रवाल। डॉक्टर पवन कुमार अग्रवाल, रिटायर्ड सीनियर प्रोफेसर एंड हेड ऑफ द डिपार्टमेंट ऑफ पेरिडोंटोलॉजी, ग्रेजुएटेड इन द ईयर 1973 एंड डिड हिज पोस्ट ग्रेजुएशन इन केजीएमसी लखनऊ। He remained as faculty in Government Dental College, Jaipur throughout his career, continued as additional principal and acting principal for many years. मैं अभी आमंत्रित करूंगा डॉक्टर मनोहर भट्ट। डॉक्टर मनोहर भट्ट सर completed his bachelor's of dental surgery from MCOT Manipal under the Manipal Academy of Higher Education. He is the youngest vice chancellor of Maharaj Vinayak Global University, Jaipur at the age of 47, which was established in the year 2012. डॉक्टर नागेश बिंजू। डॉक्टर नागेश बिंजू, नेक्स्ट, इसके बाद हम आमंत्रित करना चाहेंगे डॉक्टर मंजू तवेन। मैं आमंत्रित करना चाहूंगा डॉक्टर ए के टंडन सर, अशोक कुमार टंडन सर। One for the selection of dental surgeons for CGHS and UP in 2002 and later for the selection of maxillofacial surgeons in 2007. He's a true inspiration for our younger generations of dentists. Dr. Ranjan Mathur. Professor in SP Medical College, head of the Department of Dentistry, and he did his BDS and MBS from King George Medical College, Lucknow, in the year 1987 and 1991. Dr. Gaurachan Bansali. Dr.
During his service, he not only worked for the poor and needy, but organized camps for in the remote areas of Rajasthan. Dr. Mahesh Kumar Sharma, Dr. M.K. Sharma. मैं आमंत्रित करना चाहूंगा हमारे इस वर्कशॉप के गेस्ट स्पीकर, सबसे पहले डॉक्टर सुधीर भंडारी सर। He is a senior professor of medicine and he is the principal and controller at the HMS Medical College and Hospital in Jaipur. He is recently nominated as the vice chancellor of Rajasthan University of Health Sciences. He is a renowned physician and diabetologist and fellow of Royal College of Physicians, London and Edinburgh. He has been bestowed with the Rotary Foundation. He has a fellowship in diabetes and metabolic diseases from Cardiff University. Dr. D.K. Gupta. In Rajasthan State Dental Council since its inception at until 2022. Senior oral and maxillofacial surgeon. He is also the SOD in the Department of Oral and Maxillofacial Surgery, DDC, for 15 years. Dr. Lanka Mahesh. Dr. Nikhil Bahuguna. Dr. Rahul Ramesh. Sir, हमारे आज के वर्कशॉप के गेस्ट स्पीकर हैं, बड़े ख्याति नाम और बड़े स्किल्ड डेंटिस्ट हैं और देश विदेश में ये लेक्चर देते हैं, कई किताबें इन्होंने लिखी है, जर्नल्स में इनके लेख प्रकाशित हुए हैं। ऐसे नामी स्पीकर्स को आज हमको हमारे राजस्थान के दंत चिकित्सकों को सुनने का मौका मिला, निश्चित रूप से हम लाभान्वित होंगे। बहुत बहुत धन्यवाद। Now I request CM sir to award the RSDC committee members for their extraordinary contribution in the field of dentistry. Dr. Pradeep Jain sir. Dr. Pradeep Jain sir, founder president रहे हैं सर RSDC के राजस्थान दंत परिषद के, इसके लिए मैं आमंत्रित करूंगा डॉक्टर डीके गुप्ता सर को, आए वो ले लें प्लीज। डॉक्टर प्रदीप जैन सर, आमंत्रित करूंगा, मैं रिक्वेस्ट करूंगा डॉक्टर डीके गुप्ता सर से, वो यही रहे। डॉक्टर डीके गुप्ता सर ये फाउंडर रजिस्ट्रार हैं आरएसजीसी के राजस्थान, आरएसजीसी के फाउंडर रजिस्ट्रार डॉक्टर डीके गुप्ता जी। मैं आमंत्रित करूंगा प्रेजेंट प्रेसिडेंट डॉक्टर विकास जैन आरएसजीसी, मेरी कार्यों के लिए आरएसजीसी। मैं आमंत्रित करूंगा डॉक्टर विकास जैन प्रेजेंट प्रेसिडेंट आरएसजीसी। डॉक्टर शंकर मित्तल रजिस्ट्रार आरएसजीसी, डॉक्टर रिमी शेखावत, डॉक्टर हरीश भारद्वाज, डॉक्टर
डॉक्टर रजनीश अग्रवाल, डॉक्टर रजनीश अग्रवाल, डॉक्टर सरिता विजय, डॉक्टर अजय गुप्ता। डॉक्टर मनोज अग्रवाल, बहुत बहुत धन्यवाद हमारे मुख्य अतिथि माननीय मुख्यमंत्री महोदय। निश्चित रूप से आने वाली पीढ़ियों को भी इससे हौसला अफजाई होगी और दंत क्षेत्र में आगे वो अपना उत्कृष्ट योगदान दे पाएंगे और आगे और चिकित्सक बंधु आगे बढ़ेंगे। मैं आज कार्यक्रम को आगे बढ़ाते हुए माननीय मुख्यमंत्री महोदय से आग्रह करता हूँ कि वो आए और अपना आशीर्वचन आशीर्वाद हमको प्रदान करें। माननीय मुख्यमंत्री महोदय, बहुत ही प्रसन्नता है कि जैसा आपने कहा कि इस प्रकार की डेंटल संबंधित प्रशिक्षण का ऐसा समय किसी मुख्यमंत्री के आने का पहली बार सुना। मुझे इस बात की प्रसन्नता है आज मैं आ सका, क्योंकि ये अनुभव कहता है कि मैंने 22 साल पहले जब मैं सी एम था 98 के अंदर, तब पहली बार मैंने प्राइवेट सेक्टर में काम किया। उसके पहले या ना मेडिकल ना डेंटल ना इंजीनियरिंग ना और कोई प्राइवेट संस्था खुल सकती थी। सारे हमारे यहाँ के बच्चे कोशिश करते थे बोला जाना या महाराष्ट्र के अंदर कर्नाटक में, बहुत भी मैंने देखा है। और जो मैं उसको देखता था, मैंने अनुभव किया, तो सी एम बनते 98 में मैंने कहा कि हमें प्राइवेट कैसे डेवलप करना चाहिए। अब उसके बाद में आप देख रहे हैं कि जितने डेंटिस्ट बने हैं, अगर शायद वो फैसला नहीं होता तो शायद मेरे ख्याल से आज 14 डेंटल कॉलेज खुली मिल रहे हैं। तो ना कुछ ना इंग्लिश हो पाएगी, तो एक फैसले का कितना बड़ा इम्पैक्ट पड़ता है वो अनुभव बताता है। आप इतनी बड़ी कॉन्फ्रेंस आ गए, आपको कर पा रहे, मुझे खुशी है कि आप लोग सब दवा है इस बात की, और ये सेक्टर भी कोई कम महत्व नहीं रखता है। इसका महत्व क्या है आज मैं समझता हूँ, धीरे धीरे सबको समझ में आ रही है। पहले डेंटिस्ट हुआ ही नहीं करते थे, जोधपुर जैसी जगह के मुझे याद है कि डॉक्टर थे, मुश्किल से डॉक्टर थे। जयपुर में मैंने सुना 4 साल पहले डॉक्टर थापर आए थे, उन्होंने आकर के यहाँ पर पंजाब से आए थे,
उन्होंने आकर यहाँ पर तलाश किया और उस वक्त के लोग कहते हैं कि डॉक्टर थापर ही ऐसे डेंटिस्ट थे जो एडवांस तकनीकी या अनुभव उसी आधार पर एस पी थापर है उन्होंने इसको अंजाम दिया। उस वक्त के लोग कहते हैं कि हमें बहुत आराम मिल गया था उससे। तो आपने जयपुर जैसी राजधानी के अंदर एक डॉक्टर पंजाब से आए उन्होंने जमाया तो लंबा सफर तय करते करते आज आगरा तक पहुंचे। पहले लोग समझते नहीं थे कि जो क्रैक टाइप होते हैं गाँव में कोई दर्द हुआ तो दांत निकाल दिया 10 कदम तो दांत निकालने लगा करके आपका सफर दांत लगाने तक का पूरा हो गया। बत्ती नहीं जाते हैं पूरी बत्ती से नहीं लगा सकते वो एक्सपर्ट यहाँ बैठे हुए हैं। आप पूछ सकते हो कितना बदलाव इसके अंदर सेक्टर हुआ है कितना बदलाव हुआ है। 8 दिन तो मैं नाम ही नहीं पढ़ सकता जो आपके अलग अलग विंग्स हैं। मैंने कोशिश की जैसे पढ़ने की तो मैं थक गया कि नहीं अपने को नहीं बोलना तो इतनी विंग आपकी भी है इतनी विंग आपकी भी है। और मैं जब पहली बार 98 में शिव बनाया था पहली बार मेरे दर्द हुआ दांत के डॉक्टर गुप्ता बैठे हुए हैं इन्होंने मेरा रूट कैनाल किया। उस दिन पहली बार मुझे मालूम पड़ा कि रूट कैनाल क्या होती है। तो जब मुझे नहीं मालूम तो आप सोच सकते हो आम पब्लिक को कैसे मालूम। धीरे धीरे आप समझ में आ गए डेंटिस्ट का बहुत बड़ी भूमिका है और अब समझ में आ गई लोग आने में लगते हैं। पर फिर भी कई असुविधा भी आपको होती है गांव में भी प्लेटफॉर्म में भी इक्विपमेंट भी मरीज भी इस प्रकार की एक्सपर्टाइज जितनी बढ़ाए आप उतनी कम है आपके लिए। अब ब्रेन फंक्शन आ गया बताइए ईएनटी वालों की भूमिका होती होगी आपकी भी होती होगी सब मिलके करते हैं पर किस प्रकार आप लोग। और मैं दिल्ली में था डॉक्टर सेठी आए थे वहाँ पर अरुण सेठी अमेरिका का नाम था वो भी मतलब अपना आप में वहाँ काफी माने हुए रहे। तो ये मैं देख रहा हूँ कि जिस रूप में आप लोगों ने ये प्रगति की है। मैं चला गया एक बार आपके गवर्नमेंट डेंटल कॉलेज में और वहाँ मैंने देखा कि जो हालात थे मुझे संकोच हुआ कि एकमात्र मेडिकल कॉलेज एकमात्र डेंटल कॉलेज राजस्थान सरकार की और उसकी स्थिति है इसको ठीक करना आवश्यक है। मेरे साथ से हमने तय किया कि इसका यह कायाकल्प करना चाहिए इसीलिए हम लोगों ने बजट में प्रोविजन किया है। कुछ वक्त लग रहा है कुछ तो आपकी तरफ से कुछ हमारी तरफ से उसको दूर करेंगे। हम चाहेंगे कि इसके बजट में मैंने घोषणा की है कि इस जयपुर के अलावा जोधपुर के अंदर भी मेडिकल कॉलेज और चिकित्सालय बनेंगे सरकारी गैर सरकारी सब मिलकर ही। मैं समझता हूँ कि इस सेक्टर को हम लोग आगे बढ़ाएंगे और जो मान्य आपने रखी है मैं उनको रिपीट नहीं करना चाहूँगा। विकास जी अपने सब अच्छे ढंग से उसको आपके सामने रखा है क्योंकि विकास से मेरे ख्याल से पहले जो प्राइवेट सेक्टर शुरू हुआ था तब की इनकी जयपुर मेडिकल जयपुर डेंटल कॉलेज मेरे तो तब से जो है ये अनुभव ही हो गया है। मुझे तो अच्छा लगता था क्योंकि पिताजी हमारे सीनियर ब्यूरोक्रेट थे जिनको मैं बहुत पहले जानता था पर ये उस पर बच्चा लगता था। अब तो ये बहुत ही सीनियर भी हो गया एक्सपर्ट भी हो गया है अच्छे ढंग से इन्होंने आप सबकी मांगों को यहाँ रखा भी। मैं कहना चाहूँगा आपको कहने की बहुत सारी बातें पर जरूरत
भी नहीं है क्योंकि जो मांगे रखी गई है वो मेरे जहन में है और आप चाहते हो कि 50 सीटें ही है आपके यहाँ कॉलेज मेडिकल कॉलेज में 100 सीटों की मांग आपकी है, अभी बजट का इंतजार कीजिए सब कुछ ठीक होगा। और भी जो मांगे रखी गई है मैं समझता हूँ इस सेक्टर को हमारी सरकार, आप निश्चिंत रहें, लंबी छोटी बातें कहने की बजाय मैं इतना कहूँ मंत्री जी हमारे बैठे हैं बहुत इंटरेस्ट ले रहे हैं विभाग के अंदर और मैं समझता हूँ कि आप निश्चिंत रहें मेडिकल हमारे टॉप प्रायोरिटी पर है पूरा विभाग पूरा चिरंजीवी योजना लेके आए हम लोग और चिरंजीवी योजना का गाँव तक में मैंने चला गया है। मैं चाहता हूँ भाई पहले मुझे तकलीफ थी पता नहीं आज कंट्री में 90% जो है ज्यादातर एकमात्र राज्य देश के अंदर जो 90% कवरेज इंश्योरेंस की हो गई है। नंबर दो 10 लाख का इंश्योरेंस हिंदुस्तान में किसी राज्य में नहीं है सिर्फ राजस्थान में। नंबर 3 नेशनल एवरेज 41% का कवरेज का है और हमारा 90% हो गया 49% हम आगे हैं। और मैं देखूँ आंकड़े देख रहा हूँ मैं यूपी में 15.9% है कवरेज, महाराष्ट्र में 22.4% है, गुजरात जैसे प्रदेश के अंदर 44.4% है या 90% है। तो हम चाहेंगे कि इसको हम और आगे बढ़ाए क्योंकि चिरंजीवी योजना में जो प्रोविजन किए गए हैं वो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी मेरे ख्याल देश में नहीं दुनिया में नहीं होगा या आपका 10 लाख का बीमा 10 लाख रुपये कंज्यूम हो गए हैं और घर में कोई तकलीफ आ गई लीवर ट्रांसप्लांट बोनर ट्रांसप्लांट किडनी ट्रांसप्लांट कुछ भी हो गया तो आपके 6 लाख बचे रहेंगे फैमिली के लिए आगे। उसके अलावा आपको पैकेज 15 लाख 18 लाख जो भी होगा वो सरकार अलग देगी उस परिवार को ट्रांसप्लांट। IPD सरकार में फ्री है, प्राइवेट में तो IPD फ्री हो सकती है परंतु OPD वो खुद के लिए संभव नहीं है। तो पर धीरे धीरे स्कीम जब मजबूत होगी हो सकता है और भी कई फैसले होंगे। 5 लाख का दुर्घटना बीमा साथ कर दिया, कई बार दुर्घटना हो जाती है लोग डेथ हो जाती है तो कम से कम सिक्योरिटी सोशल सिक्योरिटी की तरफ हम ध्यान दे रहे हैं कि विदेशों की तरह जब विकसित राष्ट्र अमेरिका है इंग्लैंड जो भी है वहाँ आपको वीकली पैसा मिलता है हर परिवार को आराम से जिंदगी बसर करने के लिए। मैंने प्रधानमंत्री जी से बार बार रिक्वेस्ट की है समय आ गया तो हमारे उपलब्ध भी हर परिवार को सोशल सिक्योरिटी मिली है क्योंकि आसान नहीं है बदलनी चाहिए। एक बिल्डिंग यहाँ बैठे हुए हैं ये बिल्डिंग बनी होगी तो खाली मशीनों से नहीं बनी मजदूरों से बनी है तो मजदूर जब 60 साल का हो जाता है या सही साथ नहीं देता फिर काम करना बंद कर देता है। पारिवारिक स्थिति के वह ऐसी होती है कि वो ध्यान नहीं दे पाते माँ बाप का दादा दादी का ध्यान नहीं पाते। सरकार की जिम्मेदारी हर परिवार को जैसे मैंने कोरोना के अंदर शानदार या मैनेजमेंट राजस्थान में आपने सुना होगा शानदार मैनेजमेंट हमने किया बिलगड़ा मॉडल का नाम तो दुनिया में पहुंच गया है। तो उस वक्त में जो हमने फ्री दवाया फ्री इलाज किया उस वक्त में तो इस प्रकार से हम चाहते हैं कि राजस्थान का मॉडल बने देश के अंदर सोशल सिक्योरिटी से पूरी हो। अभी स्वास्थ्य सेवाएं में आगे बढ़े हम लोग वैसे 1 करोड़ लोगों को पेंशन दे रहे हैं बुजुर्गों को विधवाओं को और विशेषज्ञों को तो देश के पूरे मुल्क के अंदर लागू होनी चाहिए सोशल सिक्योरिटी जिससे कि कम से कम जिंदगी बुढ़ापे के अंदर आदमी बसर कर सके टेंशन नहीं रहे बुढ़ापे में देखिए मेरा परिवार साथ नहीं दे रहा है कई परिवार में ऐसी स्थिति बनती है। मैं मजा करता था जब ये मैंने पेंशन लागू की बुजुर्गों के लिए तो मैंने कहा देखो सुनो
अगर पेंशन के 1500 आएंगे 1000 आएंगे तो उनके पोता पोती भी आगे पीछे फिरेंगे दादा के, खाना लाऊ चाय पिलाऊ कोई तकलीफ तो नहीं है, तो वही कि 50 रुपये का 100 रुपये का नोट मुझे देंगे इनाम पे, तो कोई परवाह नहीं करते दादाजी, दादाजी की परवाह भी नहीं करते। घर की बहन समझते आगे बाहर से है तो उनको ही बजाय कि अपने बहुओं से पैसा मांगे, कई घरों में बेटे की बहू ही पैसा नहीं देती है और बड़ी टेंशन देती घर के अंदर, और जब बेटी आ रही है और बेटे की बहू परवाह नहीं कर रही है तो टेंशन रहता है, भूख मिट जाती है, पैसा जेब में है, बहन बेटी सवाल नहीं आएगी तो 100 रुपये दे दूंगी उसको अपने यहाँ रिवाज देने का। तो मैं बातें ऐसी कह रहा हूँ कि हर चीज का महत्व होता है, इस रूप में हमने ध्यान रखा है। मेडिकल का है, आपको आयुष्य जो शायद मालूम भी होगा, जो हमारी IPD है भाजपा सरकार में, इसमें कोई मरीज का 5 दिन पहले से और जब उसकी छुट्टी होती है 15 दिन बाद तक का खर्चा था इंश्योरेंस के अंदर। अलग बात है कि पहले हमारी सरकारी लापरवाही कारण से, अस्पताल में लापरवाही कारण से पैसा दिया नहीं आप लोगों ने, जो भमासाल योजना लागू थी जो वसूल करना चाहिए था इंश्योरेंस कंपनियों से, वसूल ही नहीं किया। अब उनको मजा आ गया जब भंडारी साहब को और हमारे प्रिंसिपल साहब बैठे हैं बगड़ा जी, 50 करोड़ 25 कितने बड़े किलो आप बताइए। अब बताइए आप, वो आप इंश्योरेंस वसूल कर रहे हो, आप नहीं कर रहे, आसान भर के सरकारी अस्पताल कर रहे हैं, अब उनको सरकार पर डिपेंड नहीं, जरूरत नहीं पड़ती है, 25 करोड़ 50 करोड़ 10 करोड़ 20 करोड़ सब जगह आ रहे हैं आपकी। इंश्योरेंस कंपनी को हमने प्रीमियम दिया है वो सरकारी गैर सबके लिए दिया, तो कहने का मतलब है कि हम लोग हर चीज का ख्याल रख रहे हैं। और मेरा खुद का उद्देश्य है कि राजस्थान देश में मॉडल बने मेडिकल साइड के अंदर, जिसमें लंदन भी आता है, सब इसलिए मैं कहना चाहूंगा कि आप निश्चिंत रहें, जो भी आपने मुद्दे उठाए हैं मैं उससे पूरा ध्यान रखूंगा और समय समय पर आपके, आजकल तो थापर साहब और मित्तल साहब यही मेरा याद करते रहते हैं, तो मुझे ये विभाग जो है वो याद ही रहता है, तो आपको आपको याद रखना निमित्त नहीं है, पूरे दूसरे जाता रहेगा। इसलिए आप मुझे खुशी है कि मुझे आज सोनी का अवसर मिला और मम्मी बात नहीं कहता हुआ, बस इतने में कह सकता हूँ राजस्थान में BSc CST अपनाएं आयुर्वेदिक रूप मंत्रा, इसमें है क्यूकम्बर के प्योर एक्सट्रैक्ट। डॉक्टर सुधीर भंडार भी यहाँ मौजूद रहे। आपको बता दें सीएम अशोक गहलोत ने कई खास बातें कही। इस खास कार्यक्रम के उद्घाटन के बाद सीएम अशोक गहलोत मीडिया से रूबरू हुए, क्या कुछ उन्होंने कहा आपको सुनवाते हैं।
गरीब आदमी, मध्यम क्लास का आदमी तकलीफ में आ रहे हैं। ये तमाम मुद्दों की तरफ भारत सरकार का ध्यान जाए, जम्मू कश्मीर में ही हो सकता है। हम लोग धरना दें, प्रदर्शन करें, अपनी बात कहें, विपक्ष जो है तो स्वतः में लोकतंत्र की जो मूल भावना है उसको लेके चलेंगे तो मैं समझता हूँ कि दबाव पड़ेगा इनके ऊपर, महंगाई कम होने की तरफ आगे बढ़ेगी, बेरोजगारी पर विचार करेंगे कि कैसे इसको कम करें, और बाकी जो मुद्दे मैंने बताया आपको उस पर ध्यान जाएगा। बहुत बड़ा अभियान पूरे मुल्क में चल चुका है, कई राज्यों में, कई जिलों में तो लोग स्वतः निकल पड़े हैं राहुल गांधी जी की तरह। जो रिपोर्ट आ रही है देश के अंदर कई राज्यों में ऑटोमोबाइल निकल पड़े हैं, इंतजार नहीं करे प्रोग्राम के, तो एक देश हित में भारत जोड़ो यात्रा देशवासियों के हित में भयंकर सहयोग दे रहे हैं, राहुल गांधी जी को आशीर्वाद दे रहे हैं, दुआएं दे रहे हैं और यात्रा ही कामयाबी की कामना कर रहे हैं। तो मैं कह चाहूँ कई बार स्वास्थ्य सेवाओं में हम चाहते हैं देश के अंदर मॉडल बने, मॉडल बनते जा रहे हैं। हम लोग जो चिरंजीवी योजना हमारी आई है वो बेसिक है हमारा, योगी राजस्थान की मैंने बात करी थी उसको हम आगे बढ़ा रहे हैं। हर क्षेत्र में आप देख रहे हैं कि स्वास्थ्य विभाग हमारे मंत्री जी प्रताप जी मीणा जी लगे हुए हैं और कोई कमी नहीं आने देंगे, और कोई कमी बेची होगी वही पूरा करेंगे हम लोग, और कैसे लाभ मिले पब्लिक को उसकी तरफ और आगे। स्वास्थ्य के मामले में मैं कुछ करने का ये इंश्योरेंस 10 कहीं नहीं है हिंदुस्तान के अंदर, ये भी एक उदाहरण है। तो आज स्वास्थ्य के लिए बिल पेश जो किया गया है मैं उम्मीद करता हूँ वो भी पास होगा, तो राइट टू हेल्थ, यूनिवर्सल हेल्थ से मिले लोगों को, ये राजस्थान मॉडल बनना चाहता है। ओके सर,